नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और यही कामना करती हूँ कि आप सभी सदैव ही हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। दर्शकों, यदि आपने स्वप्न में गंदे नाखून देखे हैं तो हम इस वीडियो में आपको इस सपने का अर्थ, साथ ही साथ आपको एक उपाय बताने वाले हैं जो यदि आप यह स्वप्न देखते हैं तो निश्चित रूप से आपको करना ही चाहिए। दर्शकों, तो दर्शकों, स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सपने में गंदे नाखून देखना एक अशुभ स्वप्न माना जाता है। यह सपना इस बात का संकेत करता है कि आने वाले समय में आपको बीमारी का सामना करना पड़ सकता है और आपके परेशानियों का इजाफा हो सकता है, आपको परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। आप अपने परिवार से दूर न रहें क्योंकि परिवार में परेशानी भी आ सकती है, तो आपको सावधान रहना चाहिए। दर्शकों, तो दर्शकों, अगर आप यह स्वप्न देखते हैं तो सबसे पहली बात कि आपको इस सपने को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बताना चाहिए, क्योंकि जितने ज़्यादा लोगों से आप इस सपने को शेयर करेंगे उतना ही इसका जो अशुभ परिणाम है वह कम हो जाएगा। दूसरा उपाय है कि आप कोशिश करें कि आप महामृत्युंजय मंत्र का यथासंभव जप करें या तो आप दुर्गा सप्तशती का भी पाठ करें। यह दोनों उपाय आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगे, अन्यथा आप शिव मंदिर में जाएं और शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाएं, यह भी आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। दर्शकों, अगर आप यह स्वप्न रात के 12 से 2 बजे के बीच में देखते हैं तो इस सपने का फल आपको 3 महीने के भीतर प्राप्त होगा। यही स्वप्न आप 2 से 4 बजे के बीच में देखेंगे तो सपने का फल आपको 1 महीने के भीतर प्राप्त होगा, और यही स्वप्न आप 4 से 6 बजे के बीच में देखेंगे तो सपने का फल आपको 1 हफ्ते के भीतर प्राप्त हो जाएगा। दर्शकों, तो दर्शकों, अगर आप यह स्वप्न दोपहर में सोते हुए देखते हैं तो इस सपने का कोई भी अर्थ नहीं रह जाएगा और यह स्वप्न एक निरर्थक स्वप्न माना जाएगा। तो मैं आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी बेहद ही अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब करें। राधे राधे दर्शकों, आप सभी का मंगल हो। आप सभी सदैव ही हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा आपके ऊपर सदैव ही बरसती रहे।